हेलो फ्रेंड्स, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे वीडियो में बैकग्राउंड म्यूजिक या साउंड इफ़ेक्ट कैसे डालें। तो चलिए बिना वक्त जाया करें इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स यार, सबसे पहले आपको अपनी मोबाइल की होम स्क्रीन पे जाना है। यहाँ जाने के बाद आपको जाना है गूगल क्रोम में। गूगल क्रोम में जाने के बाद यहाँ पे यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी लिखकर सर्च करना है। यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी सर्च करने के बाद आपको जाना है यूट्यूब म्यूज़िक लाइब्रेरी। फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। देखिए फ्रेंड्स, सर्च हो रहा है। देखिए फ्रेंड्स, अपने यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी ओपन हो चुकी है। यहाँ से आपको जाना है यूट्यूब ये ऑडियो लाइब्रेरी क्लासिक पे आपको जाना है। देखिए फ्रेंड्स, ये सारे म्यूज़िक ट्रैक्स वगैरह, फ्री म्यूज़िक, इंटरव्यू म्यूज़िक सारे यहाँ से आपको मिल जाएंगे। यहाँ से आप इनको प्ले भी कर सकते हैं और यहाँ से आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। इसके साथ ही आप साउंड इफ़ेक्ट भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से आप साउंड इफ़ेक्ट की कैटेगरी चेक कर सकते हैं, कौन सा साउंड इफ़ेक्ट आपको डाउनलोड करना है। सारे स्पोर्ट, टूल्स, ट्रांसफॉर्म, वाटर, वेपन्स, वेदर, सारे इफ़ेक्ट आपको यहाँ से मिल जाएंगे। ये बिल्कुल फ्री है। अगर आप यूट्यूबर है तो यहाँ से ही वीडियो के इफ़ेक्ट वगैरह, साउंड इफ़ेक्ट, इंट्रो इफ़ेक्ट वगैरह सारे यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। कोई भी कॉपीराइट क्लेम आपके यूट्यूब चैनल पे बिल्कुल नहीं आएगा। तो यार फ्रेंड्स, कैसा लगा ये आपको? अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही चैनल को शेयर भी कर दीजिए, क्योंकि ऐसी टेक वीडियो इस चैनल पर आपको परमानेंट मिलती रहती हैं। थैंक यू।